प्यो ओ शख्स चुकदे थकिया ही नहीं, ओ इंसान जिसने अपने सुपने मेरे जन्म तो बाद मार दिते, ओ रूह जिसके मूहों कदे किसी चीज लई ना नहीं हुई, ओ व्यक्ति जिसने मेनू उच्चा चुकन दे लई सारी जिंदगी जमीन ते दिन रात एक किया, जिस दियां दुआवां च सिर्फ ते सिर्फ औलाद दे सुखां दा जिक्र होया। प्यो ओ फरिश्ता जिसने मेरे चंगे दाखले दे लई हर बूहे ते दस्तक दित्ती, मेरे अथरुआं नू रोकन दे लई अपनी सारी ताकत शौहरत ला के मैनू खुश रखन दी कोशिश कीती, जो मैनू चिड़क के मेरे नालो वद दुखी आप होया। एओ बीज हुंदे हन जिन्हां चो साडियां खुशियां रीचां पूरे करन वाले बूटे उगदे हन, ਭਾਵੇਂ ਬਿਆਨ ਇਜ਼ਹਾਰ ਕਰਨ 'ਚ ਕਮਜ਼ੋਰ ਪੈ ਜਾਂਦੇ ਹਨ, ਪਰ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਹੋਣਾ ਹੀ ਆਪਣੇ ਆਪ 'ਚ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਤਾਕਤ ਅਤੇ ਸਹਾਰਾ ਹੁੰਦਾ। ਸਿਰਫ ਇੱਕ ਗੱਲ ਕਰਕੇ ਇਹ ਬੇਬਸ ਅਤੇ ਕਮਜ਼ੋਰ ਪੈ ਜਾਂਦੇ ਹਨ ਕਿ ਇਹ ਸਭ ਕੁਛ ਵੇਚ ਕੇ ਵੀ ਆਪਣੀ ਔਲਾਦ ਦੀ ਕਿਸਮਤ ਨਹੀਂ ਖਰੀਦ ਸਕਦੇ। ਜੇ ਕਿਤੇ ਇਹ ਹੱਕ ਵੀ ਰੱਬ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੇ ਦਿੱਤਾ ਹੁੰਦਾ ਤਾਂ ਯਕੀਨ ਜਾਣਿਓ ਇਸ ਦੁਨੀਆ ਅਤੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚੋਂ ਦੁੱਖ ਤਕਲੀਫ ਔਖਾਈ ਵਰਗੇ ਸ਼ਬਦ ਹੀ ਮੁੱਕ ਜਾਣੇ ਸੀ। ਸੋ ਇਸ ਫਾਦਰਸ ਡੇ 'ਤੇ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਫਾਦਰ ਤੋਂ ਦੂਰ ਹੋ ਇਸ ਟਾਈਮ 'ਤੇ, ਤਾਂ ਇਸ ਵੀਡੀਓ 'ਚ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਟੈਗ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰੋ, ਸ਼ੇਅਰ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰੋ, ਉਹਨਾਂ ਤੱਕ ਜ਼ਰੂਰ ਪਹੁੰਚਾਓ। ਇਹ ਲਾਈਨਾਂ ਸੁਣ ਕੇ ਕਿਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਛਵੀ ਤੁਹਾਡੇ ਦਿਮਾਗ ਵਿੱਚ ਬਣੀ ਹੋਵੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਯਾਦ ਆਈ ਹੋਵੇ, ਤਾਂ ਜ਼ਰੂਰ ਇਹ ਵੀਡੀਓ ਉਹਨਾਂ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਾਉਣਾ, ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਨਾ, ਔਰ ਆਪਣੀ ਅਤੇ ਆਪਣੇ ਫਾਦਰ ਦੀ ਕੋਈ ਸਪੈਸ਼ਲ ਮੈਮਰੀ, ਕੋਈ ਯਾਦ ਕਮੈਂਟ ਜਾਂ ਮੈਸੇਜ ਕਰਕੇ ਜ਼ਰੂਰ ਦੱਸਿਓ। ਵਗਦੀ ਏ ਰਾਵੀ ਵਿੱਚ ਫੁੱਲ ਖਿੜੇ ਸੂਹੇ, ਬੜੀਆਂ ਮੌਜਾਂ ਨੇ ਬਾਬਲ ਦੇ ਬੂਹੇ। ਹੈਪੀ ਫਾਦਰਸ ਡੇ ਟੂ ਆਲ ਦ ਫਾਦਰਸ। ਅਸਲਾਮ ਅਲੈਕੁਮ ਆਲ ਡੀਅਰ ਮੈਂਬਰਸ, ਟੂਡੇ ਵੀ ਆਰ ਸੈਲੀਬ੍ਰੇਟਿੰਗ ਦ ਫਾਦਰਸ ਡੇ, ਸੋ ਆਈ ਐਮ ਵਿਸ਼ਿੰਗ ਯੂ ਆਲ ਪੀਪਲ ਦ ਹੈਪੀ ਫਾਦਰਸ ਡੇ, ਐਂਡ ਆਈ ਲਵ ਟੂ ਸੇ ਔਨ ਦਿਸ ਓਕੇਜਨ, ਫਾਦਰ ਇਜ਼ ਦ ਗ੍ਰੇਟੈਸਟ ਬਲੈਸਿੰਗ ਆਫ ਆਲ ਮਾਈਟੀ ਅੱਲਾਹ। Those people who are having this blessing, definitely they are very lucky. As you know, I'm the preschool facilitator and the parent consultant. So usually parents ask me this common question, that how we can create and how we can develop the confidence in our children. And my colleagues and the friends and the social media family comment me that, mashallah, you are very confident. And how we become confident like you? So I always love to answer this question. All credit goes to my father, because he always encouraged me, he always appreciate me from my childhood. So that's why I am confident. So I am salute my father and happy Father's Day. ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਤੋਂ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਫਤਿਹ, ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਨੌ ਅਧਾਏ ਜਿਮਨੂ ਅਸੀਂ ਸਾਥੀ, ਅਸਲਾਮ ਅਲੈਕੁਮ ਸਾਥੀ, ਵਾਈਸ ਤੋਂ ਬਣਾਉ ਤਾਂ ਨਿਊਜ਼ ਚੈਨਲ ਪਰ ਆਪ ਸਭੀ ਦਾ ਸਵਾਗਤ ਹੈ। ਹਮ ਉਠਾ ਰਹੇ ਹੈਂ ਗਰੀਬੋਂ ਕੀ ਆਵਾਜ਼, ਮਜ਼ਲੂਮੋਂ ਕੀ ਆਵਾਜ਼, ਔਰ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਤੇ ਹੈ ਕਿ ਸੱਚੀ ਆਵਾਜ਼ ਔਰ ਸੱਚਾਈ ਕੋ ਆਪਕੇ ਸਾਹਮਣੇ ਰੂਬਰੂ ਕੀਆ ਜਾਏ, ਕਿਉਂਕਿ ਸੱਚਾਈ ਸੇ ਲੋਕ ਦੂਰ ਹੋ ਚੁੱਕੇ ਹੈ, ਸੱਚਾਈ ਔਰ ਇਮਾਨਦਾਰੀ ਲੋਕੋਂ ਸੇ दूर चली गई है। ऐसी इसी करके हमारी ज़िंदगी में, इसी करके हम परेशान हैं, इसी करके दुनिया के जो लोग आपस में लड़ रहे हैं, भिड़ रहे हैं, और इसके सच्चाई के कारण ही लड़ रहे हैं। लेकिन आज हम इस पर बात करेंगे। बात हमारा जो है ना, हैप्पी फादर्स डे है। तो बहुत सारे लोगों जो अपने बच्चों के बाप हैं, हम भी बाप हैं, तो खुद को भी हम हैप्पी फादर्स डे कहते हैं। और दुनिया के हर किस्म के जितने भी लोग हैं, जितने भी मतलब बाप बने हैं, उनको हैप्पी फादर्स डे। लेकिन फादर और बच्चों का जो मिलन है, आपस में जो चलता है बच्चों का और बाप का, तो हैप्पी फादर्स डे तो मना रहे हैं बहुत सारे, लेकिन क्या है कि प्रॉब्लम कहाँ पर है कि जब हम बच्चों की बात करते हैं, आज की डेट में बहुत सारे बच्चे होशियार हैं, बहुत तगड़े तगड़े हैं, मतलब माँ बाप को कुछ भी नहीं समझते बच्चे। तो ऐसे बहुत सारे हम देखे हैं बच्चे जो है
माँ बाप को तो समझते हैं कि माँ की और बाप की बात कर रहा हूँ आज मैं, तो बच्चे जो है ना ये समझते हैं कि तुम पुराने किस्म के आदमी हो, तुम जो है ओल्ड जन, क्या कहते हैं वो, इंग्लिश में बात करते हैं। वो बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो माँ बाप की कदर नहीं करते हैं, लेकिन हम यहाँ पर कहने का मतलब ये है कि जिस मुसीबतों से बच्चों को माँ बाप पालते हैं, मतलब ये नहीं है कि मतलब हम हमारे माँ बाप ने हमें पाला नहीं है, हमारे माँ बाप ने जो हमें पाला है, इस करके हम कहने की कोशिश कर रहे हैं कि बच्चे जो हैं, बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो मतलब मुझे जहाँ तक अंदाजा है, शायद मेरा अंदाजा गलत भी हो सकता है, 90% बच्चे विश्व के ऐसे हैं जो बिल्कुल माँ बाप को बेवकूफ़ समझते हैं और माँ बाप का कहना सुनना मानते ही नहीं है। वो सोचते हैं कि हमें हमसे ज़्यादा होशियार कोई है ही नहीं है दुनिया के अंदर। माँ बच्चे ऐसा समझते हैं कि माँ बाप को तो बिल्कुल समझते हैं बहुत सारे। तो इसमें जो है ऐसा मान लेना कि जो बच्चे माँ बाप को बेवकूफ़ बहुत बोलते हैं, जो बच्चे माँ बाप का कहना सुनना नहीं मानते हैं, ऐसा नहीं है कि माँ बाप गलत नहीं हो सकते, माँ बाप भी गलत हो सकते हैं, लेकिन उनको समझाने का, अगर बच्चे उतने होशियार हैं, बच्चे इतने पढ़े लिखे हैं, तो माँ बाप को समझाना चाहिए उसको बच्चे को। लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं तो माँ बाप कभी अपने बच्चे को बुरा नहीं चाहते, वो अपने बच्चों को हमेशा खुश देखना चाहते हैं। कोई भी माँ बाप दुनिया के अंदर ऐसा नहीं है जो अपने बच्चों को दुखी देखना चाहता है। 99% मैं कह रहा हूँ, 100% नहीं कहूँगा, क्योंकि 100% में बहुत सारा जो पर कुछ बचेगा ही नहीं है। माँ बाप तो ऐसे होते हैं, 1-1% जो बच्चों का भविष्य नहीं देखते हैं, लेकिन 99% माँ बाप ऐसे होते हैं वर्ल्ड के अंदर जो अपने बच्चों को अपने मतलब सब कुछ खोने के बाद भी अपने बच्चों का भविष्य देखना चाहते हैं। लेकिन वहाँ पर जो बच्चा उनके जो है, जो बच्चे उनको बोलते हैं कि तुम मतलब ऐसे जो तुम हमारे आगे क्या हो, बहुत सारे माँ बाप, बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं कि अपने माँ बाप की बेइज्जती करते हैं दूसरों के सामने। बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो मतलब ऐसा समझते हैं कि माँ बाप हमारे ये गरीब हैं, हम आज बड़ी बड़ी सोसाइटी में रहते हैं। लेकिन ये जो है, ये मैं इस करके कह रहा हूँ क्योंकि दुनिया के अंदर हम जो देख रहे हैं, बहुत सारे अनाथ आश्रम खुले, बहुत सारे वृद्ध आश्रम खुले हैं, उनमें उनके बच्चे, उनके माँ बाप जो है वृद्धाश्रम में पढ़े हुए एक दिन कह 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 मतलब चले जाते हैं, कहने मदर डे, हैप्पी मदर डे और हैप्पी फादर्स डे। ये काहे का फादर्स डे है और काहे का मदर डे है। मदर अगर डे मनाना है अपनी माँ की, अपने बाप की, रोजाना सेवा करो उनकी, जितनी हो सकता है उनकी देखभाल करो, तभी फादर्स डे और मदर डे मना सफल होते हैं। अगर एक दिन उनके मनाने के लिए एक दिन फादर्स डे बोल दिया, एक दिन मदर डे बोल दिया, अरे उसके बाकी दिन के दिन उनके लात मार रहे हैं आप और उनकी बेइज्जती कर रहे हैं, तो काहे का फादर्स डे, काहे का मदर डे है। तो मैं चाहूँगा कि कमी कहाँ पर आई है, ये जो सिस्टम के अंदर जो है चल रहा है सारा कुछ, ये कमियाँ कहाँ से निकल रहे, कैसे निकलें कमियाँ हैं, क्योंकि जो सोसाइटी में जो आज बच्चे, इनमें किसी की भी कोई गलती नहीं है, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि बच्चों की गलती है। बच्चे ऐसा क्यों करते हैं, बच्चे ऐसा इस करके करते हैं क्योंकि बच्चों को ज्ञान है ही नहीं है उस बात में भाई हमने क्या करना है। बच्चे जो सीखते हैं, जैसा माहौल आड़े दुआड़े का होता है, बच्चे वही पकड़ते हैं, वही सीखते हैं। तो बच्चे कोई ज़रूरी नहीं है कि बच्चे मतलब है, बच्चों के अंदर से ये सुधार नहीं आ सकता, सुधार आ सकता है बच्चों के अंदर, लेकिन बच्चे अगर सही माहौल में रहेंगे, सही दिशा में जाएंगे और सच्चाई और ईमानदारी पर चलेंगे। सच्चाई और ईमानदारी ऐसी है दुनिया के अंदर, वर्ल्ड के अंदर, जिसको कोई भी नहीं खरीद सकता। और सच्चाई और ईमानदारी से ही इंसान के अंदर सुधार आता है। हमने यहाँ एक पॉइंट दिखाया कि सच्चाई और ईमानदारी जीवन है और झूठ और बेईमानी मौत है। तो सच्चाई और ईमानदारी जीवन है और झूठ और बेईमानी मौत है। हम मौत उसको मानते हैं जो आदमी का जमीर पर करता है, जमीर जिसका मर गया समझो कि उसकी मौत है, वो जिंदा ही मुर्दे के समान है। और जिंदा इंसान वही होता है जिसके अंदर सच और ईमानदारी होती है। तो सच्चा ईमानदार आदमी कभी भी अपने माँ बाप को नहीं छोड़ेगा। सच्चा ईमानदार बाप अगर होगा वो अपने बच्चों को बेइज्जती नहीं करेगा, वो बच्चों को भी संभालेगा, खुद को भी आगे बढ़ाएगा। लेकिन मैं चाहूँगा कि ये फादर्स डे और मदर डे बोलें, बेइज्जती होकर बोलें, लेकिन अगर मर्द के बच्चे हैं जो जिनके माँ बाप अनाथ आश्रम में पढ़े हैं, जिनके माँ बाप वृद्ध आश्रम में पढ़े हैं, अगर वो अपने माँ बाप को खुश देखना चाहते हैं, अगर वो फादर्स डे मनाना चाहते हैं,
वो भाई मर्द के बच्चे बन करके अपने माँ बाप को अपने घर ले आए, अपने बच्चों उसको जो है अपने माँ बाप की सेवा करे ला करके, तभी आपका मनाया फादर्स डे मदर डे सफल होगा। वरना दुनिया चाहे तुम दुनिया भर के दान कर लो, चाहे दुनिया भर की दौलत लुटा लो, चाहे किसी को घर में बैठा कर पूजा पाठ करवा लो, कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है, कोई भी आपके अंदर तब्दीली आने वाली नहीं है। अगर माँ बाप की सेवा करेंगे, माँ बाप को इज्जत करेंगे, माँ बाप की इज्जत करेंगे, तभी ये फादर्स डे और मदर डे मनाया सफल होगा। तो हम फिर दोबारा फिर सबको चंद्र कुमार गुप्ते जय भीम जय मनुष्य जय नमो बताए शुक्रिया भाई साहब कमेंट करने के लिए। तो हम कहना चाहते हैं कि अगर फादर्स डे और मदर डे मनाना ही है तो रोज़ाना अपनी माँ की माँ बाप की सेवा करें और उनके पैर छुएं, अगर पैर छू नहीं सकते तो कम से कम उनके कहना माने, अगर कहना ही नहीं मान सकते कम से कम उनको दुख तो ना पहुँचाएँ। तो दुख बहुत सारे लोग ऐसे बैठे हैं जो इंसान को अपने माँ बाप को दुखी रखते हैं, बहुत सारे ऐसे बैठे दुनिया में। तो ये फादर डे और मदर डे मनाया तभी सफल होगा जब आप सच्चाई ईमानदारी के रास्ते में चलेंगे, और सच्चाई ईमानदारी का रास्ता ही इंसान को जीवन दान देता है, प्यार देता है, इत्तेफाक देता है, इंसानियत देता है। सच्चाई ईमानदारी ही इंसान को जो है समानता देता है, और एक प्यार जो है झूठ और बेईमानी क्या देता है, इंसान को नफरत देता है, भ्रष्टाचारी लालच जो बेईमानी और ये सर झूठ से निकलता है। तो झूठ से बचें और सच्चाई ईमानदारी को मनाएं और सच्चाई ईमानदारी पर चल करके अपने माँ बाप की सेवा करें, तभी फादर्स डे और मदर डे मनाया सफल होगा। तो उम्मीद करते हैं आप सभी के सभी इस बात को मानेंगे और अपने जीवन को भी सफल करेंगे और अपने माँ बाप को भी संभालेंगे। थैंक यू सबका स्वागत। वाले खालते हुए अपना मनोज जय जय।